So today we'll continue further and we'll discuss about some other aspects like semen analysis and some testicular deformities and about the testicular hormones. Semen analysis is a very important part of your जब हम infertility के लिए हम assessment करते हैं तो उसमें क्या करते हैं हम start करते हैं we start with the semen analysis in case of male. Okay, so it is very important. What is the indication? You know, indication will be the to assess the fertility of the subject. There you go, na. So it is an important test for fertility, and this test will reflect the activity of the main testicular organ, testes, and the accessory organs, isn't it? And what is the composition of a normal semen? Normal semen, किसको हम कहेंगे? It should have a volume of 2 to 5 ml per ejaculation, and it should be opalescent color, just milky white type का होता है. There are some flecks within it, that is called opalescent. And the count should be between 40 to 200 million per ml. Okay, it should be at least more than 40 ml, 40 million per ml. That will counted as normal count. Less than 20 को हम sterility लेते हैं. Less than 20 million. और बीच में जो होगा वो intermediate होते हैं. Then the motility should be of all the total sperms, spermatozoa, 60% should show the motility within 3 hours. Okay. And the morphology should be, उसका जो shape and size है, it should be more than 80% ठीक होना चाहिए, should have a normal morphology. And liquefaction, liquefaction means क्या है? Initially, जब sperms in vitro या okay within the vaginal cavity, it is liquid. Then within few seconds, actually few durations, what happens? क्या कहते हैं वो क्लॉट हो जाते हैं थोड़ी देर के लिए एंड इट टू स्टे विद इन द वजाइनल कैविटी. ओके, एंड आफ्टर दैट विद इन 30 मिनट्स इट शुड लिक्विफाई, है ना? थोड़ा इनिशियली क्लॉटिंग होता है, देन इट शुड लिक्विफाई विद इन 30 मिनट्स. अगर 30 से 35 मिनट्स के बाद भी नहीं हो रहा है, देन देर शुड बी सम डिफेक्ट. पीएच इज स्लाइटली एल्कलाइन, 7.2 to 7.7, स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.028. And it is having a fructose content, mainly due to the, कहां से आता है ये fructose content? From the कौन से gland से आता है fructose? Prostate and also seminal basically. Okay, so 2 to 7 milligram per ml. There are other biochemical constituents, you can see here seminal vesicles से fructose आ रहा है इधर. Okay, and prostaglandins you have seen earlier also, it is having vitamin C, then phosphoryl choline, flavins, ergothionine. Okay, so and you all know out of the total semen volume, 60% is contributed by the seminal vesicle secretion. Okay, then there are prostatic secretions, you know, which consists of 20% of the semen volume, prostatic secretions, which is having acid phosphatase. Then there are, it is also having hyaluronidase, isme bhi hota hai. और कहां पे होते हैं? देर आर बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड्स, वहां से भी आते हैं हायरोनोनाडेज इंजाइम. देन देर आर जिंक, फॉस्फोलिपिड्स, कोलेस्ट्रॉल. देन देर आर स्पर्मिन विच हेल्प्स इन लिक्विफैक्शन. ये स्पर्मिन क्या करता है? लिक्विफैक्शन में हेल्प करता है. ओके, देन देर आर साइट्रिक एसिड. देन देर आर बफर सिस्टम एज वेल, क्योंकि वजाइनल पीएच जो होता है एसिडिक, है ना? टू फॉर दैट इट इज हैविंग बफर सिस्टम, phosphate buffer and bicarbonate buffer, okay, in the seminal fluid. And there are hyaluronidase enzyme which is also released from bulbourethral glands, and this enzyme is very important. PSA ka naam suna hai kisi ne? Have you ever heard of this enzyme? Prostate specific antigen. It's a very important enzyme for clinical evaluation. Jab hum prostate ka koi problem dekhte hain, old age mein ho jata hai, prostate ka problem suna hoga. Have you heard of this? Isme kya hota hai? Urine पास होने में प्रॉब्लम होता है, इजंट इट? देयर इज फ्रीक्वेंट मिक्चुरेशन,
hesitancy, sometimes maybe there may be retention of urine as well due to that, if there is enlargement of the prostate gland. ठीक है, तो इसको assessment के लिए हम क्या करते हैं, there is a enzyme which is called PSA, especially ये prostatic cancer के लिए बहुत important होते हैं, prostate carcinoma में PSA test जरूर कराते हैं, है ना? So it is a marker for prostate cancer. It is a marker for prostate cancer. You can see here. But normally it is also released because it facilitates the sperm motility within a range. It is a normal range. उससे ज़्यादा है तब something is abnormal. Okay? Because it is released from prostatic epithelial cells. Okay? And especially अगर carcinomatous हो जाता है prostatic area, then this enzyme is released in huge amount. इसका secretion काफी बढ़ जाता है. So what we do in semen analysis? Semen analysis करने के लिए हम क्या करते हैं? We take a freshly collected sample size सीमेन लेंगे और इसको लेने से पहले क्या करते हैं, ओके, आफ्टर ए पीरियड द सब्जेक्ट शुड हैव ए सेक्सुअल एब्स्टिनेंस फॉर टू डेज एटलीस्ट, ओके, बिफोर कलेक्टिंग द सैंपल, दिस शुड बी कलेक्टेड आफ्टर ए पीरियड ऑफ एब्स्टिनेंस ऑफ टू डेज एंड इट इज डन विद इन आफ्टर 30 मिनट्स, है ना, जब करते हैं उसके बाद 30 मिनट्स के बाद करते हैं, बिकॉज 30 मिनट्स के बाद लिक्विफैक्शन होने लगता है, ओके. So what we observe in that semen analysis, देखते क्या है उसमें, we note for the volume, the appearance, then the motility count कितने है, morphology कैसे है उसके, है ना, liquefaction कब हो रहा है, then pH, then the different fructose content. So volume as we have discussed, it should be within 2 to 5 ml. You can see here, 1 ml से नीचे रहने दर, इसका मतलब क्या है, it is low semen volume, है ना, it should be within 2 to 5 ml. And obviously with repeated ejaculations, the semen volume decreases, and with advancing age, if there is some defect, as we have discussed, the appearance is opalescent, milky white. Okay, mostly milky due to, and is mainly due to this color is mainly due to prostatic secretion. The motility kitna hona chahiye? More than 60% of the semen volume should have a normal motility within first 3 hours of collection of the sample. Okay, and it should show the motility in forward direction. If there is less than 40%, it is not good. Okay, so it may be considered as sterile. Okay, and the speed of normal human sperm in the female genital tract, normal speed kitna hota hai? It is 3 mm per minute. Okay, this is important point. And within 1 hour ejaculation, ek ghante mein aapka fallopian tube tak pahunch jata hai. After the ejaculation, the sperm count we have discussed, it should be within 40 to 200 million per ml, and if it is count is 20 to 40, the borderline rahega, beech ka hai. If it is less than 20, we consider that as sterile. Okay, you can see low sperm count hai, yahan pe kam dikh raha hai, hai na? Then liquefaction, as we have told you, semen when ejaculated, immediately after ejaculation it is liquid. But it soon it coagulates in vitro or in vaginal cavity. Okay, this ये clotting होता क्यों है? This helps the semen to remain in the vagina for some time. Okay, to make its space there. And within 30 to 45 minutes it liquefies. Can see here. यहाँ पे क्या 30 to 45 minutes में liquefy करके ये बाहर आ रहा है. इससे पहले इधर ही में है ना? And the liquefaction is mainly due to this plasmin from the prostatic secretion. If it is, agar liquefaction 2 ghante se zyada nahi ho raha, 2 ghante ho gaye fir bhi nahi ho raha, then you should consider it as some defect. Okay, maybe there in the gonads itself or maybe in the enzymatic defect, whatever issue, you have to investigate. Then morphology, it should have a normal morphology of 70 to 80%. Should have a normal morphology. If there is abnormality of more than 30%, normal jitna total semen volume hai, semen hai, okay, sperms hai, uske agar 30% se zyada abnormal morphology hai, so it indicates some pathology. Okay, maybe morphology mein kya ho sakta hai, shape mein, head mein problem hai, head ke shape mein, maybe there is defect in the
टेल में भी देर दैट बाइफिड हेड हो जाता है एट टाइम, टेल में भी बाइफिड, ओके स्पाइरली क्वाइल बाइफिड इस तरह से हो सकते हैं, यू कैन सी टेल दो तरह हो गए, इस तरह से बाइफिड हो गए, ओके देन ये क्या हो गया क्वाइल्ड हो गया, ठीक है ना। देन पीएच इज स्लाइटली इट इज अल्कलाइन बिलो सेवन, अगर बिलो सेवन है इट इंडिकेट्स मोर प्रोस्टेटिक सिक्रीशन, है ना, फ्लूइड कंटेंट ज्यादा है। अगर सात से नीचे और है इसका मतलब एसिडिक कंटेंट ज्यादा है, एंड एसिडिक कंटेंट किसमें ज्यादा है तो प्रोस्टेटिक सिक्रीशन में, ओके सेमिनल वेजिकल में क्या होता है मेनली अल्कलाइन सिक्रीशन होते हैं, ओके सो इफ इट इज बिलो सेवन यू शुड थिंक ऑफ सम प्रोस्टेटिक प्रॉब्लम, ओके द कंटेंट इज मेनली प्रोस्टेटिक फ्लूइड विच मे बी ड्यू टू सम कंजेनाइटल एब्सेंस, मे बी सेमिनल वेजिकल जो अल्कलाइन सिक्रीशन निकाल रहे उसमें कुछ प्रॉब्लम आ गया हो, ओके और एक्सेसिव प्रोस्टेटिक फ्लूइड सिक्रीशन। सो दिस सिक्रीशन द अल्कलाइन सीमेन एज यू डिस्कस ये क्या करते हैं वजनल पीएच को जो एसिडिक होते हैं उसको उसको ऑप्टिमम मोटिलिटी प्रोवाइड करते हैं, ओके द फ्रुक्टोज कंटेंट अगर ये एबसेंट हो गया कहां से आ रहे हैं मेनली सेमिनल वेजिकल से आ रहे हैं, ओके सो यू शुड थिंक ऑफ सम एबनॉर्मलिटी देयर, सेमिनल वेजिकल और वास डिफरेंस मिलते हैं इजैकुलेटरी डक्ट बनते हो सकता है उस एरिया में आपको देखना होगा देयर मे बी सम ऑब्स्ट्रक्शन और एब्सेंस ऑफ द इजैकुलेटरी डक्ट और सेमिनल वेजिकल। देन वैजेक्टोमी करते हैं ना, यू नो वैजेक्टोमी वास डिफरेंस को हम क्या करते हैं इसको परमानेंट स्टेरिलिटी के लिए परमानेंट स्टेरिलाइजेशन के लिए यू यूज दैट थिंग, इसमें हम क्या करते हैं बायलैटरल लाइगेशन करते हैं वास डिफरेंस के, एंड यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ एनएसवी, एनएसवी सुना है किसी ने, एनएसवी किसी ने नहीं सुना, नहीं ऐड आते हैं न्यूज पेपर में इसमें नॉन स्कैल्पल वैजेक्टोमी कहते हैं, है ना, विथ लिस्ट यूज ऑफ द इंस्ट्रूमेंट वी कैन डू द वैजेक्टोमी, ओके सो दिस इज द बायलैटरल लाइगेशन द वास डिफरेंस, दिस इज द परमानेंट कॉन्ट्रासेप्शन ऑब्वियसली इन केस ऑफ मेल, बट 50% ऑफ दोज हु अंडरवेंट रीकैनलाइजेशन, एक बार स्टेरिलिटी का ऑपरेशन करा लिया रीकैनलाइजेशन ऑपरेशन भी पॉसिबल है नाउअडेज, वापस अगर चाह रहे हो हमें हमें चाहिए ओके उसको बच्चे चाहिए तो क्या होता है रीकैनलाइजेशन ऑपरेशन होता है, सो इन दोज इंडिविजुअल वो अंडरगोज रीकैनलाइजेशन, उसमें देखा गया है कि दोज इंडिविजुअल्स आर हैविंग 50% ऑफ दोज इंडिविजुअल्स डेवलप एंटीबॉडीज अगेंस्ट देयर स्पर्म्स, उसमें फिर भी फर्टिलिटी में प्रॉब्लम रहता है, ओके बिकॉज इट डेवलप स्पेशली इन दोज हु विश फॉर रीकैनलाइजेशन प्रोसीजर, आर एबल टू अंडरस्टैंड, सो दिस इज द वैजेक्टोमी, ठीक है। Then some testicular hormones, you should understand about the testicular hormones, you know, the androgens, that is the testosterone, dihydrotestosterone, then androstenedione, then there are testicular estrogen as well, okay, mainly, ye kya hota hai, testosterone se convert hokar, estradiol mein bhi ban jate hai, and that is also important actually, estrogen, what is the role of estrogen in male, it has been seen that what happens that जब puberty के time में growth होता है so what happens the epiphyseal closure जो epiphysis से close होता है which limits the growth of the height there is some role of this estrogen in male, okay so it is also having some role there testicular estrogen, then also the inhibin hormone, the activin, follistatin, there are different hormones, testosterone इसके बारे में mainly आपको पढ़ना है, testosterone is the principal androgen, you all know it is released from the Leydig cells and it is a carbon 19 steroid hormone, and synthesis how it is synthesized, all the steroids jitne bhi steroids hai they are all they are synthesized from cholesterol mainly, hai na, the precursor is the cholesterol like other steroid hormones, and this is the enzyme especially 17 beta hydroxy dehydrogenase 3 especially aapko testosterone banne mein help karta hai, it catalyzes this conversion, okay, and this testosterone also formed from androstenedione which is secreted from adrenal cortex, adrenal androgens hote hain na
उससे भी ये कन्वर्ट होके बनते हैं। दिस इज द पाथवे वेयर, जो आपने पढ़ा होगा शायद पहले, एड्रेनल ग्लैंड में कोलेस्ट्रॉल डिफरेंट पाथवे, जितने स्टेरॉयड है सब यहीं से स्टार्ट हो रहे हैं। ओके, वेदर इट इज कॉर्टिजोल, वेदर इट इज एल्डोस्ट्रॉन और सेक्स स्टेरॉयड, सबका प्रिकॉशन इधर ही से आता है। दिस डेस्मोलेज एंजाइम, देन प्रिग्नोनोलोन, 3-beta-hydroxydihydrogenase, तो ये प्रोजेस्टेरोन बना, देन 17-alpha-hydroxylase, you can see here this enzyme 17-beta-hydroxydihydrogenase 3, okay, this is converting the androstenedione to testosterone, ये testosterone बनने के बाद इसका active form भी बनता है, more vigorous form, that is called dihydroxytester DHT, in the presence of enzyme 5-alpha-reductase, है ना, 5-alpha-reductase, ये जितना एक्सटर्नल विरिलाइजेशन होता है ना, हेयर हो गए, वॉट एवर द बॉडी कॉन्फिग्रेशन, ये हमको एक्सटर्नल फीचर्स के लिए डीएचटी इंपॉर्टेंट होता है। ओके, एंड एरोमेटाइज एंजाइम के प्रेजेंस में एस्ट्रेडियोल में कन्वर्ट होता है। एंड द रेट ऑफ टेस्टोस्टेरोन सिक्रीशन फ्रॉम टेस्टिस, व्हाट इज द रेट, इट इज 4-9 mg/day, 4-9 mg/day, नॉर्मल प्लाज्मा कॉन्सेंट्रेशन इज 300-1000 ng/day इन एडल्ट मेल्स, बट इन ऑल्सो फीमेल्स इट इज 30-70 ng/dL इन फीमेल्स। ओके, सो स्मॉल अमाउंट ऑफ टेस्टोस्टेरोन आर ऑल्सो सिक्रेटेड इन फीमेल्स, फीमेल्स से भी आते हैं, विद द मेजोरिटी कमिंग फ्रॉम द ओवरी एंड ऑल्सो फ्रॉम द एड्रेनल एज वेल। सो हाउ इट इज मेटाबोलाइज, जो टेस्टोस्टेरोन का 98% है, इट इज बॉन्ड विद द प्लाज्मा प्रोटीन्स। ओके, स्पेशली दिस प्रोटीन्स, ये दो प्रोटीन होते हैं, 33% ऑफ द टेस्टोस्टेरोन इज बॉन्ड विद एल्बुमिन एंड 65% इज बॉन्ड विद दिस बीटा ग्लोबुलिन विच इज कॉल्ड गोनाइडल स्टेरॉयड बाइंडिंग ग्लोबुलिन। ओके, सो इट कम्स आउट टू बी 98%, 2% इज ऑल्सो फ्री फॉर्म टेस्टोस्टेरोन विच इंटर्स द टारगेट एरिया, एंड टारगेट एरिया में जाने के बाद क्या करना है, इट विल दो फॉर्म में ये कन्वर्ट होता है, एक्टिव फॉर्म दैट इज द डीएचटी फॉर्म, मोर एक्टिव फॉर्म ऑफ टेस्टोस्टेरोन दैट इज कॉल्ड 5-alpha-reductase, एंड एरोमेटाइज के प्रेजेंस में अभी हमने देखा एस्ट्रेडियोल एस्ट्रोजन की तरफ बन गया, सम अमाउंट ऑफ एस्ट्रोजन इज ऑल्सो, डीएचटी इज 2-3 times मोर एफिनिटी दैन टेस्टोस्टेरोन फॉर बाइंडिंग विद द एंड्रोजन रिसेप्टर, चूंकि काम करने जो टारगेट ऑर्गन्स में कैसे काम करते हैं, देर आर न्यूक्लियर रिसेप्टर्स, न्यूक्लियस के ऊपर में रिसेप्टर्स होते हैं, एंड्रोजन रिसेप्टर्स AR कहते हैं, उसके थ्रू काम करते हैं, है ना। सो इफ देर इज डेफिशिएंसी ऑफ दिस एंजाइम व्हाट विल हैपन, एब्सेंस ऑफ DHT हो जाएगा, सो कंफ्यूजिंग जेनिटेलिया विल बी देयर। ओके, दैट इज इंटरनल मेल एक्सटर्नल फीमेल कैरेक्टर, सीडो हर्मोफ्रोडाइट का, अनडिसेंडेड टेस्टिस इज अ कॉमन फीचर, इसको हम कहते हैं, बट एट द टाइम ऑफ प्यूबर्टी व्हाट हैपेंस, द एक्सटर्नल जेनिटेलिया अगेन कम्स आउट। ओके, विद द एनलार्जमेंट ऑफ द क्लाइटोरिस टू बिकम ए पेनिस लाइक इंटरनल जेनिटेलिया, फिर से क्या होता है, इट डेवलप्स हो जाते हैं, सो इट अकर्स एट द एज ऑफ 14, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड पेनिस एट 14 सिंड्रोम। ओके, देन प्रोस्टेट हाइपरट्रॉफी, डीएचटी डायहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन इट इंड्यूसेस द हाइपरट्रॉफी ऑफ प्रोस्टेट। ओके, इस बीपीएच बताना, बिनाइन प्रोस्टैटिक हाइपरट्रॉफी, इसके लिए ड्रग देते हैं हम, है ना, जिसको कहते हैं 5-alpha-reductase inhibitors देते हैं, है ना, इसलिए दिया जाता है। सो इट विल मेटाबॉलिज्म मेनली स्मॉल अमाउंट, मेनली 17 किटे स्टेरॉइड के फॉर्म में ये यूरिन से पास आउट हो जाते हैं मेटाबोलिज्म, एंड दिस 2-17 किटो स्टेरॉइड के, दीज आर एंड्रो स्टेरॉन एंड इट्स आइसोमर, ये आइसोमर है इटियोक्यूरेनोन। ओके, सो इन दिस टू फॉर्म्स इट कम्स आउट थ्रू द यूरिन, यू कैन सी इट इज एक्सक्रीटेड इन द यूरिन, देन देर आर टेस्टिकुलर एस्ट्रोजन, मेजोरिटी इज द एस्ट्रेडियोल एंड द स्मॉलर वन इज द एस्ट्रोन, नॉर्मल लेवल इज 20-50 picogram/mL। ओके, so
mechanism of action. You can see, understand the mechanism here, how the testosterone hormone is acting, how this testosterone hormone is working. It is acting through the receptors. Target tissue hai ye. Ye andar mein nucleus mein receptors hai. You can see intracellular receptors. है ना, ये टेस्टिस से टेस्टोस्ट्रोन आया, टारगेट टिश्यू पे आया ये, इसमें दिस टेस्टोस्ट्रोन में एक्ट डायरेक्टली थ्रू द रिसेप्टर्स. और ये क्या हो सकता है, ये एंजाइम यहाँ पे होते हैं 5-alpha-reductase एंजाइम, इसके प्रेजेंस में क्या होता है, इट कैन कन्वर्ट इनटू डीएचटी, और ये डीएचटी फिर से एंड्रोजन रिसेप्टर के थ्रू ही काम कर रहे है ना, ये भी एंड्रोजन रिसेप्टर के थ्रू काम कर रहे हैं और टेस्टोस्ट्रोन भी काम कर रहे हैं. वो द इंटरनल जेनेटेलिया एंड एक्सटर्नल फीचर आर गोइंग टू फॉर्म टू डेवलप. इंटरनल जेनेटेलिया मेनली थ्रू दिस टेस्टोस्टेरोन एंड एक्सटर्नल फीचर मेनली थ्रू द डीएचटी. समझ आ रही है, ये रिसेप्टर्स है, यहाँ पे आके बाइंड किया, सो इट एक्टिवेट द डीएनए, डीएनए को एक्टिवेट किया, ट्रांसक्रिप्शन हुआ, ओके, एंड इट फॉर्म्स डिफरेंट प्रोटीन्स. एंड वॉट इट डज, डीएचटी इज मेनली इन्वॉल्व इन द सेक्सुअल मैच्यूरेशन एट प्यूबर्टी, है ना, मैच्यूरेशन करने में हेल्प करता है, प्यूबर्टी में जो मैच्यूरेशन हो रहा है इट हेल्प्स इन दैट, ओके. देन एक्सटर्नल विरिलाइजेशन, एक्सटर्नल फीचर्स ऑफ द सब्जेक्ट, एंड ऑल्सो व्हाट हैपेंड द, और ये टेस्टोस्टेरोन कैसे काम कर रहा है, इंटरनल जेनेटेलिया का डिफ्रेंशिएशन करता है विद इन द, है ना, एम्ब्रियो जब लाइफ में होता है, विद इन द इंट्रायूटराइन पीरियड स्टिमुलेशन ऑफ दिस वोल्फिन स्टिमुलेशन, वॉल्फिन स्टिमुलेशन होगा तो क्या होगा, मेल जेनाइटेलिया बनेंगे, इंटरनल जेनाइटेलिया एंड सेक्सुअल डिफरेंस, स्पर्मेटोजेनेसिस एंड ऑल्सो गोनेडोट्रोफिन रेगुलेशन, है ना. टेस्टोस्टेरोन का लेवल जब ज्यादा होने लगेगा तो क्या होगा, एलएच को इनहिबिट कर देगा, है ना, सो इट रेगुलेट द गोनेडोट्रोफिन सिक्रेशन. देयर टू टाइप्स ऑफ 5-alpha-reductase, दो तरह के होते हैं एंजाइम, टाइप 1 एंड टाइप 2. प्लीज टेक केयर ऑफ योर मोबाइल. टाइप 1 5-alpha-reductase, इट इज प्रेजेंट थ्रू आउट द स्किन, ओके, स्पेशली इन द स्कैल्प एरिया. टाइप 2 वाले जो होते हैं मेनली इन द जेनिटल स्किन, प्रोस्टेट एंड अदर जेनिटल एरियाज. वी हैव ऑल डिस्कस्ड अबाउट द एक्शन ऑफ द टेस्टोस्टेरोन. टेस्टोस्टेरोन क्या कर रहे हैं, स्टिमुलेट कर रहे वॉल्फियन डक्ट को, फॉर्मेशन ऑफ इंटरनल जेनिटेलिया. It also helps in the erythropoietin secretion, erythropoietin synthesis, है ना, ये आपको क्या करते हैं, erythropoiesis को activate करते हैं, you all know this thing. It has protein anabolic action, जो muscle strength बनाने है, growth of the body, okay, muscle mass के लिए important है ये. Then it causes moderate retention of some ions like sodium, potassium, calcium, also water, sulfate, phosphate. Stimulate the bone growth as well. Spermatogenesis, you all know. It stimulates the androgen binding protein from the Sertoli cells. Sertoli cells se aate hai, you know. Male vigor ke liye important hai. So among various androgens, what happened? DHT is most potent. Then testosterone, then androstenedione, then DHEA. ठीक है? ये हमने देखा estrogen का क्या role है male में, men में. एरोमेटाइज एंजाइम के प्रेजेंस में कन्वर्ट हो रहा था टेस्टोस्टेरोन टू एस्ट्रोजन, है ना. इट इज इंपॉर्टेंट इन फैशियल क्लोजर, इट लिमिट्स द इंक्रीज इन हाइट ऑफ द सब्जेक्ट, है ना. देन एस्ट्रोजन रिसेप्टर हमने और कहां पे पढ़ा था, इट इज प्रेजेंट इन द रेटी टेस्टिस एरिया विच हेल्प्स इन द रीअब्सॉर्प्शन ऑफ एक्सेस फ्लूइड, सेमिनल फ्लूइड, ये एक्स्ट्रा फ्लूइड है ना, नॉर्मल कॉन्सेंट्रेशन बनाने के लिए इंपॉर्टेंट है, है ना. देन इट प्रोवाइड्स फीडबैक, इनिबिशन ऑफ द गोनाडोट्रोफिन्स. देन अदर हार्मोन्स, इनिबिन, एक्टिविन, पॉलीस्टैटिन, ओके. एक्टिविन कहां से आ रहा है, सर्टोली सेल से आ रहा है. इनिबिन का रोल क्या होता है, वो इनिबिट करता है एफएसएस सीक्रेशन को. इनिबिन, इनिबिन ए और बी होते हैं, दो तरह के होते हैं. सो एक्टिविन इज प्रोड्यूस बाय सर्टोली सेल्स, ये स्टिमुलेट करता है एफएसएस, ओके. एंड दे ऑल्सो एक्टिविन रिजल्ट फ्रॉम कॉम्बिनेशन ऑफ दिस टू सब यूनिट्स. सो इट स्टिमुलेट द डब्ल्यूबीसी डेवलपमेंट, इट हैज बीन सीन दैट इन बोन मैरो, ओके.
देन देर आर टेस्टिकुलर एबनॉर्मिटीज, यू नो ऑल नो क्रिप्टोर्किडिज्म एंड डिसेंडेड टेस्टिस को कहते हैं, है ना। इट मे रिजल्ट, इट मे बी देयर इन द एब्डोमिनल कैविटी और इंग्वाइनल कैनाल एरिया। दिस इज द हाई स्क्रॉटल इज मैक्सिमम फॉन्ड, स्क्रॉटम के जस्ट ऊपर में सबसे ज्यादा मिलते हैं, मोस्ट इंसिडेंट। ओके, सो व्हाट इज द कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स, व्हाट मे हैपन, जब बॉडी में रहेगा तो क्या हो जाएगा, टेम्परेचर में इंक्रीज, टेम्परेचर, कोर बॉडी टेम्परेचर, उसको क्या करेगा, इट मे लीड टू स्टेरिलिटी, स्पर्मेटोजेनेसिस अफेक्ट करेगा। ओके, यू कैन सी द इफेक्ट ऑफ द टेम्परेचर, फेलियर ऑफ द स्पर्मेटोजेनेसिस मे कॉज स्टेरिलिटी। ओके, एंड ऑल्सो एथलेटिक सेल्स रिमेन नॉर्मल इन दोज केस, इट कंटिन्यू टू सीक्रेट टेस्टोस्टेरोन, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स आर नॉर्मल। इसमें क्या करते हैं हम, ट्रीटमेंट क्या करते हैं, गोनाडोट्रॉपिक हॉर्मोन्स देते हैं मेनली, इट फैसिलिटेट्स द डिसेंट ऑफ टेस्टिस, एंड सर्जिकल ऑपरेशन मेनली किया जाता है, ऑर्कियोपेक्सी कहते हैं, ऑर्कियोपेक्सी, हैव यू हर्ड ऑफ दिस वर्ड, ऑर्कियोपेक्सी, टेस्टिस को वापस लाते हैं स्क्रॉटम में। ओके, एंड कॉम्प्लिकेशंस में डेवलप दैट, इट मे टर्न समटाइम्स मैलिग्नेंट, दैट्स व्हाई द ऑपरेशन इज इंपॉर्टेंट। ओके, देन देयर मे बी मेल हाइपोगोनाडिज्म, टू टाइप्स ऑफ हाइपोगोनाडिज्म मे बी देयर, देयर मे बी हाइपर गोनाडोट्रॉपिक हाइपोगोनाडिज्म और देयर मे बी हाइपोगोनाडोट्रॉपिक। हाइपोगोनाडोट्रॉपिक का मतलब क्या हो गया, गोनाडोट्रॉफिक लेवल ज्यादा इंक्रीज हो गया उसके चलते हो रहा है, हाइपोगोनाडोट्रॉपिक मीन्स कम हो रहा है। ओके, इट मे बी ड्यू टू डिसफंक्शन ऑफ हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी, इट मे अकर बिफोर प्यूबर्टी और आफ्टर प्यूबर्टी एज वेल, इफ इट अकर बिफोर प्यूबर्टी इट मे कॉज इनोकुलिज्म। ओके, यू ऑल नो इनोकुलिज्म, देन आफ्टर प्यूबर्टी व्हाट विल हैपन, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स नॉट ओनली फ्रॉम द डेवलपमेंट डेवलप बट ऑल्सो देयर मेंटेनेंस। ओके, सो इट मे कॉज एट्रोफी ऑफ द सेमिनल वेसिकल एंड प्रोस्टेट, लिटिल बिट एम्पियर्ड वॉइस, they are all normal. Then androgen secreting tumors kya ho sakte hai, hyper secretion of the testicular hormones usually due to tumor in the testis. Leydig cell tumor agar ho gaya, it may secrete a lot number of androgens and may result in precocious puberty, hai na. So we are